आज का यह वीडियो जो है एसएससी सीएचएसएल 2019 टीयर 3 का मॉक टेस्ट जो हम लोगों ने आज दिया है और उसका जो परफॉर्मेंस है उसके आधार पर ये वीडियो का जारी किया जा रहा है। इस वीडियो में हम लोग आज जो आपने टेस्ट का परफॉर्मेंस दिया है उस पर कुछ डिस्कस करूंगा और कौन लोग कैसा कैसा टेस्ट दिए हैं, कैसा उनका स्पीड रहा है, क्या उनका परफॉर्मेंस है, उन्हें और क्या करना चाहिए जिससे उनका और अच्छा परफॉर्मेंस आ सके। ये तो बस एक जरिया है, एक तरीका है कि आपका टेस्ट और अच्छा हो। तो पहला जो आज का टेस्ट है कि हम लोगों ने 17 से 50 कैरेक्टर के आधार पर टेस्ट का आज ऑर्गेनाइज किया था, जिसमें लगभग 8 टेस्ट हुए और 8 टेस्ट जो हुए हैं उसके आधार पर आज हमने रिजल्ट भी जारी किया है और उसमें सभी लोगों का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। कुछ लड़कों का गड़बड़ हुआ है जिसका अभी मैं एनालिसिस के दौरान उन्हें बताऊंगा और उन्हें समझाऊंगा कि वे और कैसे कर सके जिससे कि उन्हें और ज़्यादा फायदा हो। पहला। दूसरा कि ये जो मैं रिजल्ट बनाता हूँ और अभी जो साइट पे लॉगिन करने के पहले जो एक लाइव रिजल्ट है उसका देने का मेरा एक ही तात्पर्य है, मेरा एक फोकस है कि आप ये जो टेस्ट हो रहा है ये ऑल इंडिया लेवल पे है, ठीक है। तो जो लोग दे रहे हैं, जो आपसे बढ़िया मार रहे हैं या आपका किसी दिन गड़बड़ हो रहा है, तो आपको क्या है कि मैं वो रिजल्ट जो लाइव शो करा रहा हूँ कि आप किसी एक को टारगेट करें कि फलाना वो लड़का आज इतना स्पीड का टेस्ट दे के कंप्लीट किया है, आप उससे बढ़िया का प्रयास करें। तो ये जो चीज होगा इसको बोलते हैं कंपटीशन की भावना जगना। और मेरा ये प्रयास है कि आप लोगों के बीच में एक खुद से कंपटीशन की भावना जगे कि नहीं, वो लड़का दिल्ली वाला बहुत अच्छा मार रहा है तो वो राजस्थान वाला बढ़िया मार रहा है या बिहार वाला बढ़िया मार रहा है। तो बस मेरा एक ही एम है कि आपको एक टारगेट फिक्स करना है और उस टारगेट को आप अचीव कीजिए। उसमें जहां भी मेरी सहायता की जरूरत पड़ेगी मैं आपके पास हर समय उपलब्ध हूँ। आप फोन पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, कहीं भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अगर मैं फ्री रहूंगा तो मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। अगर बाई चांस जवाब देने थोड़ा लेट होता है तो उसके लिए थोड़ा सा वेट कीजिएगा, जवाब जरूर मिलेगा, ठीक है। तो अब हम लोग इस पे शुरू करते हैं कि पहला है एडवित एमए, ये कोल्लम केरला से हैं जिन्होंने आज का टेस्ट दिया है और ये आज के टेस्ट में बेस्ट परफॉर्मेंस भी इनका रहा है, जिन्होंने की 0 एरर 2 बार टेस्ट में लाया, एक 1203 में, एक 1208 में। बाकी के टेस्ट में इनका 2 एरर है, 3 एरर है, 3 एरर है, फिर 3 एरर है। तो एडवित एमए, आपका टेस्ट का परफॉर्मेंस जो है बहुत बढ़िया है और आपका स्पीड भी अच्छा है, एक्यूरेसी भी बढ़िया है। इसी प्रकार से आप कंटिन्यू प्रैक्टिस करें और कंटिन्यू टेस्ट दें। मुझे आशा है कि आपका जहां भी टाइपिंग टेस्ट है सीएचएसएल का है तो 100% गारंटी है कि आपको कोई रोकने वाला नहीं है। मे भी आप वहां भी 0 एरर करके निकले, 100% एक्यूरेसी के साथ आपका वहां से निकले, ठीक है, इसलिए बहुत अच्छा है। अब आते हैं, दूसरा है अमन कुमार, ये नवादा से। अमन, आपका 6 एरर है, 8 एरर है, फिर 8 एरर है, 9 एरर है, 11 एरर है, 12 एरर है। और चलिए 12 एरर है, 11 एरर। मैं आपका एक टेस्ट को ओपन करता हूं और देखना चाहता हूं कि आप कैसा गलती कर रहे हैं। वैसे आपका भी बहुत अच्छा है, आप पास में हैं, कोई रोकने नहीं जा रहा है, पर मुझे 0 to 5 एरर चाहिए। अमन कुमार, ये आपका मैं, चलिए 12 एरर वाला है, मैं ये से ओपन कर रहा हूँ। ये 12 एरर का है, इसे मैं ओपन करता हूँ और देखता हूँ। देखिए ये कम्पिटिटिव, तो यहाँ पे क्या है कि TIVE, आपने यहाँ पे एक बी एडिशनल इंटर किया। फिर है हैजार्ड, हैजार्ड में HAZA, यहाँ ए छूट गया। प्रॉब्लम्स, तो यहाँ पे आपने आगे पीछे कैरेक्टर को कर दिया है। उसी प्रकार से नेबरिंग है, फिर यहाँ पे 2 है जो कि आपसे मिस हो गया शब्द। फिर यहाँ पे इफ के बजाय आपने इट टाइप कर दिया। एंड है तो वहाँ पे ए हमारा कैपिटल, आपने ए स्मॉल किया। फिर है डन, यहाँ पे दोनों था तो आपने डन किया। फिर AEEP, या फिर APP। तो ये जो गलतियां हैं इसे आप अमन थोड़ा सा सुधारें और अपना परफॉर्मेंस अच्छा करें
और यहाँ तक का जो अभी तक का परफॉर्मेंस है आपका बहुत ही अच्छा है। और इसी प्रकार से निरंतर करते जाएंगे तो एक दिन आएगा कि आपका भी 0 एरर आने लगेगा। 0 to 5 में फोकस कीजिए, बहुत अच्छा है अमन, इसी प्रकार से आगे बढ़िए। अब है अंकेश कुमार, ये है समस्तीपुर बिहार से। अंकेश आपका भी बहुत अच्छा है अंकेश, 0 एरर है, 2 एरर है, 3 एरर है, 3 एरर है, 10 एरर है, फिर 8 एरर है, फिर 2 एरर है। तो अंकेश आपका भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। और जो ये 10 एरर आया है इसे थोड़ा सा कंट्रोल करना है, ठीक है अंकेश। कोशिश कीजिए कि आपका परफॉर्मेंस 0 to 5 के बीच में हो तो बहुत अच्छा होगा। मैं आपका भी अब देखता हूँ अंकेश कुमार का 10 एरर वाला मैं खोलूंगा, ये 10 एरर का इनका है और मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। ये अंकेश देखिए, टॉलरेटिंग एज, यहाँ पे एक छूट गया, कंपेयर्ड COMPE, आपको क्या यहाँ पे देखिए एल आगे आ गया, फिर ई है, इसलिए इसे ध्यान देना है। अल्टर गणेश क्रॉसिंग प्लीज समझाते कॉशंस इंडियन, तो नॉमिनल एरर है, थोड़ा सा मेहनत कीजिएगा आपका अच्छा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया है। और इसी प्रकार से कवर कीजिए और हम लोग इसी प्रकार से ओके करते जाएंगे, रिजल्ट सब सही होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा सा एक फोन आ गया था, कोई बात नहीं। अब आते हैं अंकित कुमार। अंकित कुमार ये न्यू एरिया से है, आपका भी अंकित बहुत अच्छा है, 2 एरर, 4 एरर, 5 एरर है, 6 एरर है, 1 एरर है, 5 एरर है। तो अंकित आपका भी बहुत अच्छा है, 7 एरर है, ठीक है, कोई बात नहीं अंकित, बहुत बढ़िया है। बस थोड़ा सा और मेहनत करना है, आप 0 एरर के बहुत करीब है, 2 एरर 4 एरर बेस्ट है, कोई बात नहीं, बस ऐसी कंटिन्यू प्रैक्टिस कीजिए, बहुत बढ़िया होगा। अब आइए अनिकेत मीन्स, ये हजारीबाग से हैं, इनका भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा चल रहा है। आपका 0 एरर है, 1 एरर है, 4 एरर है, 1 एरर है, 2 है, फिर 2 है, फिर 3 है, फिर 1 है। तो अनिकेत आपका बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया से इसी प्रकार से प्रयास करते रहिए, एकदम 100% गारंटी है, कोई भी टाइपिंग में आपका प्रॉब्लम नहीं होगा। अब आते हैं अरिजीत कुमार, ये है वेस्ट बंगाल से, इन्होंने 2 टेस्ट दिया है, एक में 2 एरर है और एक में 12 एरर है, ठीक है, तब भी अरिजीत पास होइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर थोड़ा सा आप मेहनत कीजिए, टाइम दीजिए। मैंने सुबह ही बोला था कि हर कोई लगभग सारे टेस्ट को प्रयास कीजिएगा, आप 2 टेस्ट दिए हैं, प्रयास करना था कि पूरा टेस्ट देते, खैर कोई बात नहीं, कोशिश कीजिएगा और बढ़िया प्रयास करने का, ठीक है। अरविंद कुमार, अरविंद करजाओं से हैं, 1733, 13 एरर है, 16 एरर है और फिर 13 एरर है। देखिए अरविंद आपका मतलब कि बॉर्डर लाइन पर चल रहे हैं, आपका 3 टेस्ट में पास है और 3 टेस्ट में आप मोर ट्राई में हैं, तो थोड़ा सा मेहनत करना है, बहुत नॉमिनल गलती में आप आगे पीछे चल रहे हैं। मैं आपका एक रिजल्ट कोई खोलता हूँ, अरविंद, चलिए मैं 33 एरर वाला आपका ओपन कर रहा हूँ, देखता हूँ कैसा आपका है। ये देखिए यहाँ पे न्यूमेरिक में डॉट देना था, वहां मिस किए, ओवर 90 इस जगह पे एक स्पेस पढ़ना था, फिर सिंस यहाँ पे ई, फिर वांट में ए छूट गया, TOES में डज में यहाँ पे सॉस हो गया, आउट था आउट हो गया, डाटा है डेट हो गया, सोजेस सोज, ट्रांजिट सीनियर सीनियर, फेड फेस हाइस, तो थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम है, इसे आप थोड़ा सा कंप्लीट करिए। और बहुत नॉमिनल इधर से आपका जो है ना मोड ट्राई में गया है, इसलिए आपको प्रयास करना है और बढ़िया प्रयास करना कि और अच्छे से हो, इसलिए इस मोड ट्राई को कभी भी नहीं आने दीजिए, ठीक है अरविंद, प्रयास कीजिएगा। और 1-2 बार नहीं हो तो द किंग ब्राउन फॉक्स का सेंटेंस जो है उसे थोड़ा सा मतलब कि अच्छा से प्रैक्टिस कीजिए, 1-2 बार उसका प्रयास करना है, जिससे कि आपका ये जो 1718 कैरेक्टर है, मतलब कि आप बहुत नॉमिनल कैरेक्टर से आप आगे पीछे चल रहे हैं, ठीक है, 20 से 25 कैरेक्टर, तो थोड़ा सा लास्ट का 2-3 मिनट अच्छा से समय दीजिएगा, बहुत अच्छा होगा। अब आइए ये है चंदन कुमार श्री रामपुर, इनका भी सही है, 3 एरर, 5 एरर, 7 एरर, बहुत बढ़िया चंदन, ऐसे ही कंटिन्यू कीजिए, बहुत अच्छा होगा। छोटू फ्रॉम नवादा, 0 एरर, यानी कि आप आज के बेस्ट में हो, बहुत बढ़िया है, 1 एरर, 2 एरर, 1 एरर, नॉमिनल एरर है,
और कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा आप कर रहे हैं और बहुत बढ़िया मार भी रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। अब आइए, ये है चीकू राज। एक इरर है, 6 इरर है, एक इरर है, 4 इरर है, 6 इरर है, 1 इरर है, 3 इरर है, 4 इरर है, 3 इरर है। तो चीकू राज आपका भी बहुत अच्छा है और कुछ नॉमिनल गलतियां हैं जो कि आप आसानी से कवर कर सकते हैं और आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा चल रहा है। बस ऐसे ही कंटिन्यू कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है चीकू, बस कंटिन्यू कीजिए, थोड़ा सा समस्या है पर वो धीरे धीरे सब सही हो जाएगा। दीपक चौधरी, ये भी टुडे के बेस्ट में है, 0 इरर इनका और ऐसे इनका बहुत अच्छा टैपिंग है जो कि यहाँ पे दिख रहा है। 0 इरर है, 1 इरर, फिर 1 इरर, 2 इरर, 2 इरर, 4 इरर, 6 इरर। तो बस दीपक बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत नॉमिनल गलतियां हैं जो कि आप चाहिएगा तो एकदम 100% एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट में आपका 0 इरर 100% गारंटी होने की। ठीक है, बहुत अच्छा। दिव्यांशु रायलैंड, ये है फ्रॉम केरला, इनका भी देखिए 1 इरर, 1 इरर, 1 इरर, 2 इरर, 4 इरर, 4 इरर, 1 इरर, फिर 4 इरर। तो दिव्यांशु रायलैंड आपका भी बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत बढ़िया है, ऐसे ही कंटिन्यू करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। टाइपिंग एकदम 100% गारंटी है क्वालिफाई करने की। अभी ये गौरव कुमार फ्रॉम पटना, गौरव, इन्होंने 1 इरर का एक टेस्ट दिया, एक 5 इरर का टेस्ट दिया है। तो ठीक है, अच्छा है गौरव, बस ऐसे ही प्रयास करते रहिएगा, रिजल्ट 100% गारंटी होने की, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है। गौतम कुमार फ्रॉम बेगूसराय, ये भी आज टॉप बेस्ट में है, 2 बार इन्होंने 0 इरर लाया है और एक बार 2 इरर है, 3 इरर है, फिर 1 इरर, 1 इरर, 2 इरर, 1 इरर, बहुत अच्छा है। ऐसे ही कंटिन्यू प्रैक्टिस कीजिए गौतम, आपका टाइपिंग बहुत बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है। फिर है हर्ष शर्मा, ये है फ्रॉम चंडीगढ़, ये भी आज के टुडे के बेस्ट में हैं, 2 बार इन्होंने 0 इरर लाया है। हर्ष शर्मा आपका भी बहुत अच्छा टाइपिंग है, बस ऐसे ही कंटिन्यू प्रैक्टिस करते रहिए और प्रैक्टिस से ही किसी आदमी का सब चीज सही होता है। और आपका 3 बार 0 इरर है, ये बहुत बढ़िया है और बहुत ही अच्छा आपका परफॉर्मेंस है, बहुत बढ़िया हर्ष, ऐसे ही कंटिन्यू बने रहिए जब तक कि टाइपिंग का रिजल्ट फाइनल नहीं हो जाता है। ये है हेमंत राज, इनका भी 4 इरर है, 1 इरर है, 8 इरर है, 5 इरर है, 8 इरर है, 10 इरर है। तो क्या है कि 0 to 10 में है हेमंत, बहुत नॉमिनल गलतियों से आप आगे पीछे चल रहे हैं, तो बस इसे थोड़ा सा और कंट्रोल करना है और इसे सही करना है। मैं आपका एक रिजल्ट खोलता हूँ, हेमंत राज नवादा, ये मैं आपका ओपन करता हूँ। हेमंत राज, ये मैं आपको ओपन कर रहा हूँ, ये देखिए बहुत नॉमिनल, एक ऑफ छूट गया है, यहाँ पे स्पेस पड़ गया, एंड में ए छूट गया है। आप थोड़ा सा ए वाले कैरेक्टर पर ध्यान दीजिएगा, आपका ए वाला कैरेक्टर का ज्यादा प्रॉब्लम है। ठीक है, इनटू, फिर यहाँ पे एटीटी नो है, फिर यहाँ पे देखिए आपका ये ए छूट गया हैश। तो हेमंत राज, ये क्लियर है कि आपका ए का की डिप्रेशन में कुछ कमियां हैं, उसे आप सही कीजिए और अच्छा होगा। ये है कनिका फ्रॉम नांगलोई दिल्ली, कनिका आपका टुडे का सबसे बेस्ट में भी बेस्ट है आपका आज का। 0 इरर कंटिन्यू 1 2 3 4 टाइम्स है, 5 टाइम्स 0 इरर, बहुत बढ़िया है और बहुत अच्छा आपका चल रहा है। आपके बीच में प्रैक्टिस छोड़ भी दिए थे, तब भी आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत बेहतरीन है, बहुत सुंदर। कुलदीप मीना फ्रॉम जयपुर, 6 इरर कुलदीप, आपका भी मैं बहुत दिन से देख रहा हूँ कुलदीप, आपका जो परफॉर्मेंस है आप एकदम एक सही जगह पे आके रुका हुआ है और बहुत बढ़िया है। इसी प्रकार से आप कंटिन्यू कीजिए। 6 7 इरर, 8 इरर, 9 इरर, 4 इरर, 8 इरर, 4 इरर, बहुत बढ़िया है कुलदीप मीना, बहुत अच्छा है। इसी प्रकार से कंटिन्यू बने रहिए, रिजल्ट 100% गारंटी होने की। कुश कुमार फ्रॉम नवादा, कुश 4 इरर और 1 इरर, प्रयास कीजिए कुश की सभी टेस्ट कवर हो। मैंने सुबह में ही बोला था कि हर कोई प्रयास कीजिएगा सभी टेस्ट मारने का। ठीक है। ये है मंजुनाथ गुरुरंग, ये एसके यूनिवर्सिटी इनका एड्रेस दिए हैं और इनका भी आज के टॉप बेस्ट में इनका भी नाम है। 0 इरर इन्होंने भी मारा है, 0 इरर है, 7 इरर है और 3 इरर है। आप जो है सुबह का टेस्ट दिए हैं, शाम का टेस्ट लगता है कि आप नहीं दे पाए, कोई बात नहीं, पर प्रयास कीजिए कि दोनों टाइम का टेस्ट, जिस दिन मॉक टेस्ट हो जरूर कवर करें। ठीक है, बहुत अच्छा है, ऐसे ही प्रयास करते रहिए।
प्रशांत कुमार आपका भी आज टुडे बेस्ट में है, एक बार 0 इरर है आपका, आपका भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, बहुत बढ़िया। फिर एक बार 1 इरर 1 इरर 1 इरर, बहुत बढ़िया है। आपने भी लगता है कि 16 का ही टेस्ट दिया है, शाम का नहीं दे पाए हैं, कोई बात नहीं, पर प्रयास कीजिए कि सभी टेस्ट को कवर करें। यह है प्रशांत तोमर फ्रॉम दिल्ली। प्रशांत आप क्या है कि बॉर्डर लाइन में प्रशांत, ठीक है, 14 इरर है, 20 इरर है, 15 इरर है, 21 इरर है। देखिए मैंने बताया था कि आप बॉर्डर लाइन पे है, उसका रीजन यहाँ है कि 24 इरर से कम अगर होगा तो आप पास हो जाइएगा, नहीं तो आप फेल हो सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ 22 इरर है, सही है, 25 इरर है, फिर फेल कर गए, फिर देखिए 40 इरर है, फिर फेल कर गए, यानी कि मोड ट्रायल में आप चले गए। तो इसलिए प्रयास करना है और मोड ट्रायल में कभी भी नहीं आना। मैं आपका एक टेस्ट ओपन करता हूं, प्रशांत तोमर। ये मैं आपका 40 इरर वाला ओपन कर रहा हूं और देखते हैं। ये देखिए कि आपसे या तो लगातार टेस्ट दे रहे होंगे, कुछ समस्याएं हुई होंगी, तो गलतियां तो आपकी हैं, पर आपको कंट्रोल करना है और आपके पास वो कैपेसिटी है कि आप कर सकते हैं। तो ये जो गलतियां हैं, जो आपका स्टॉक पूरा नहीं हो पाया, इसे आगे से ध्यान दीजिए कि आपका स्टॉक जरूर कवर हो, ठीक है। यहाँ पे ये आपने ओवर द एक एडिशनल कैरेक्टर घुसा दिया, ठीक है। तो ये सब एडिशनल वर्ड नहीं होना चाहिए, ये सब आपका टाइम बर्बाद करेगा, आपका स्टॉक को नीचे कवर नहीं होने देगा, ठीक है। प्रशांत ओवर बहुत अच्छा है, प्रैक्टिस कीजिए। आपको भी 0 to 5 इरर में लाना है प्रशांत, ठीक है ना। 0 to 5 इरर, ये 14 इरर 20 इरर 15 21 नहीं चलेगा। आपको 0 to पहले 15 का टारगेट बनाइए, 0 से 15 में आएंगे तो फिर 0 से 10 में आना है, 0 से 10 में आ गए तो फिर 0 to 5 में आएंगे, ठीक है प्रशांत तोमर, और बढ़िया से मेहनत कीजिए। ये है पुष्प प्रसाद सिंह, ये है बुहार, इनका भी देखिए 1683 कैरेक्टर, 20 इरर, 34 1676 19। तो प्रशांत पुष्पपाल प्रसाद सिंह आपका बहुत नॉमिनल से आप आगे पीछे हैं, ठीक है। थोड़ा सा अगर आप मेहनत करेंगे तो आपका भी रिजल्ट 100% गारंटी है, टाइपिंग होगा ही। अभी तो आप नया जुड़े हैं और प्रयास रहेगा तो एकदम 100% आप क्वालिफाई कीजिएगा। तो आपका जो ये जो कैरेक्टर छूट रहे हैं उसे मैं आपका एक बार आपका भी देखता हूँ। पुष्पपाल प्रसाद सिंह, मैं आपका देख रहा हूँ, एक मिनट। ये पुष्पपाल, जैसे मैं ये आपका सबसे ज्यादा वाले देखता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यही है कि स्पीड थोड़ा सा बढ़ाना है, ठीक है पुष्पपाल। ये देखिए ये सब जो ग्रीन कलर है ये सब आपने एडिशनल टाइप किया, ठीक है, जिसके चलते आपका नीचे का स्टॉक छूट गया। इसलिए ये सबसे बड़ा मिस्टेक है कि कोई भी आदमी टाइपिंग देने के दौरान लाइन स्किप नहीं करना है, लाइन एडिशनल एंटर नहीं करना है, क्योंकि लाइन एडिशनल एंटर करेंगे तो आपका मास्टर टेक्स्ट पैसेज जो है वो टाइप नहीं हो पाएगा। इस चीज को बहुत ध्यान से देना भाई कि किसी से एडिशनल लाइन टाइप नहीं हो, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो पुष्पपाल प्रसाद सिंह आप इसको ध्यान दीजिएगा और ये आपका बिग इरर है, इसे कंट्रोल करना है। अब आइए राजीव कुमार फ्रॉम मुंगेर। राजीव आपका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है और जैसा मैं देख रहा हूँ कि आप आज मॉर्निंग सेशन का टेस्ट दिए हैं, शाम का नहीं दे पाए हैं, कोई बात नहीं, कुछ परेशानी हो सकती है भी हो। तो आपका बहुत अच्छा है, 0 इरर है, आप टॉप बेस्ट में आज आप भी हैं राजीव। आप तो पहले भी डेली लगभग रहते ही हैं, आज भी आपका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, बहुत बढ़िया। 0 इरर 1 इरर 2 इरर 2 इरर, बहुत सुंदर। अब आइए रोशन कुमार फ्रॉम गया। आज रोशन गया आप भी टॉप बेस्ट में हैं, बहुत बढ़िया है रोशन। 0 इरर 1 इरर 1 इरर 2 इरर 1 इरर 3 इरर 3 इरर, बहुत बढ़िया है रोशन, बहुत सुंदर कवर कर रहे हैं। बस इसी प्रकार से टेस्ट देते रहिए, 100% गारंटी है, कोई रोकने वाला नहीं है, ठीक है। अब आइए ये है रॉकी कुमार, 6 इरर 6 इरर। रॉकी आपका भी बहुत अच्छा है, इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए और प्रयास कीजिए 0 to 5 इरर। रोहित कुमार फ्रॉम नवादा, 1 इरर है 2 इरर है। आप में वो क्षमता है 0 इरर करने का, बस अपने आप को जगाइए, आपका भी 0 इरर होगा, ठीक है। अब आइए सचिन कुमार फ्रॉम राजस्थान। सचिन पहला टेस्ट में 3 इरर, फिर 4 इरर, फिर 3 इरर 4 इरर 4 इरर 4 इरर 3 इरर। तो बहुत बढ़िया है सचिन, इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए। एक दिन 2 दिन आपका 0 इरर हुआ है, आगे भी आपका 0 इरर होगा। आप में वो क्षमता है, 100% एक्यूरेसी आएगा।
अभी आपका 99.99% है, किसी भी दिन ये बदल जाएगा और हो सकता है कि हर बार 0 एरर आ जाए। ठीक है, बहुत बढ़िया। अभी है संजय पाल फ्रॉम दिल्ली। संजय पाल, इनका भी देखिए 5 एरर, 4 एरर, 5 एरर, 5 एरर। आपका भी संजय पाल पहले तो बहुत बढ़िया था, इधर बीच में आप टेस्ट नहीं दे रहे थे, उसके बाद से आपका थोड़ा सा स्लो है, एरर कुछ है जो कि नॉमिनल है, कोई बात नहीं, पर मुझे आपसे आशा है कि आप 0 एरर कर सकते हैं। ठीक है संजय पाल, बहुत बढ़िया। अभी है संजय शर्मा फ्रॉम कोलकाता वेस्ट बंगाल। 1 एरर, 5 एरर, आपने 2 बार टेस्ट दिया है, बहुत अच्छा है, और मेहनत कीजिए और 0 एरर को कवर कीजिए। सतीश कुमार फ्रॉम दिल्ली, 4 एरर, 1 एरर, 1 एरर, 1 एरर, 4 एरर, बहुत बढ़िया सतीश, बहुत सुंदर है, ऐसे ही प्रयास करते रहिए। अब ये है सौरभ कुमार फ्रॉम जहानाबाद, ये हमसे आज ही जुड़े हैं, और ये देखिए ये 42 एरर है, एक बार 31 एरर है, और एक बार देखिए इनका 24 एरर है। ठीक है, तो मैंने क्लियर किया कि 24 एरर से जिनका पास होगा वो पास हो ही जाएंगे वहां भी। तो बस सौरभ जहानाबाद, प्रैक्टिस कीजिए बढ़िया से और कवर कीजिए। थोड़ा बहुत गलतियां हैं जो कि मैंने आपको सुबह में भी समझाया था कि बहुत नॉमिनल गलती से आप आगे पीछे हैं। तो आप देखिए कि सुबह से समझाने से ही आपने स्टॉक को टच कर लिया, तो अब क्या क्या आप स्टॉक टच कर सकते हैं, तो गलती को भी सुधार सकते हैं। तो इसलिए तेज मारते हुए तेजी से गलती को सुधारना है और अपने स्टॉक को पूरा करना है। उसका ये प्रमाण है कि आपने जो 24 एरर मारा है, ये आपका क्षमता बता रहा है कि यू आर क्वालिफाइड इन टाइपिंग टेस्ट इन CHSL 2019 टीयर 3। कोई रोकने वाला नहीं है, बस कंटिन्यू प्रैक्टिस कीजिए, 100% गारंटी है क्वालिफाई होने की। ठीक है सर। अब है ये सर्वाणी भट्टाचार्य, इनका 6 एरर है, 19 एरर है, फिर 12 एरर है, 13 एरर है, 29 एरर है। तो सर्वाणी भट्टाचार्य, आपको मैं पहले भी सजेशन दिया हूं कि आप में वो क्षमता है, आप टाइपिंग टेस्ट निकाल सकते हैं। ठीक है, तो बस आपको क्या कि मोर प्रैक्टिस करना है। ये जो 12 एरर, 13 एरर, 21 एरर, 29 एरर आ रहा है, कभी 47 आ रहा है, तो बस आप में कुछ हल्का फुल्का फॉल्ट है, उसे ठीक करना है। जैसे मैं आपका एक रिकॉर्ड खोलता हूँ, ये 47 एरर वाला। ठीक है, अब देखिए मैं आपको सर्च करता हूँ सर्वाणी भट्टाचार्य, ये मैंने खोजा है अभी 47 एरर वाला। चलिए 53 एरर वाला मैं खोलता हूँ, ये 53 एरर का है, और मैं इसे ओपन कर रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये देखिए आप क्या नीचे में आपसे ये पूरे लाइन ही छूट गए। ठीक है, तो या तो टेस्ट आप लगातार दे रहे होंगे, हैरासमेंट हो गया होगा। टेस्ट जो भी दे रहे हैं थोड़ा सा समय निकाल के 5 से 10 मिनट का गैप जरूर बनाए, तभी आपका बहुत अच्छा होगा। ठीक है, अब आइए सोनू कुमार फ्रॉम गोंदापुर, इन्होंने एक टेस्ट दिया है, 20 एरर है, बॉर्डर लाइन पर सोनू, सभी टेस्ट दीजिए तभी ज्यादा अच्छा होगा। ठीक है, अब ये सौरभ कुमार सेन फ्रॉम भागलपुर, बहुत नॉमिनल और बहुत नॉर्मल ढंग से आप पीछे हैं सौरभ कुमार सेन। मैंने आपको बोला है, सबको बोला था कि आज के दिन में सभी टेस्ट को कवर करेंगे। ठीक है, पर आपने कवर नहीं किया, बहुत नॉमिनल एरर से, थोड़ा सा इधर को कंट्रोल करिए, आपका भी टाइपिंग होगा। अब ये श्रीपना पॉल, ये बक्सारा संतागाछी से, ये इन्होंने एक टेस्ट दिया है, पर तब भी आप एज पर SSC पास हो जाइएगा, पर मुझे सभी टेस्ट आपको देना है। ठीक है, सूरज कुमार फ्रॉम नवादा, 6 एरर, 8 एरर, 11 एरर, बहुत बढ़िया सूरज, इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए और प्रयास कीजिए 0 to 10 एरर मारने का। ठीक है, अब ये सुरेंद्र कुमार फ्रॉम आगरा। सुरेंद्र, आप देख लीजिए कि आपका बीच में बहुत गड़बड़ था जब टेस्ट भी हम लोग ले रहे थे विदिन वीक, पर आप में वो क्षमता है कि आप टाइपिंग टेस्ट निकाल सकते हैं। ये देखिए आपका पास में SSC के आधार पे 7% जो सबसे मिनिमम रिलैक्सेशन है वहां पे, तो इसलिए थोड़ा सा मेहनत करना है, बहुत नॉमिनल मेहनत में ये आपका इधर 21, 20, 15, 14 आ सकता है। ठीक है सुरेंद्र, तो इसलिए बहुत बढ़िया से मेहनत कीजिए, 100% गारंटी है होने का। अभी ये टिंकू रेजा फ्रॉम झारखंड, 7 एरर, 10 एरर, 8 एरर, 11 एरर, 19 एरर। तो बस टिंकू बहुत बढ़िया चल रहा है आपका, थोड़ा सा और हल्का सा मेहनत करना है और 0 to 10 एरर के अंदर आइए। पहला टारगेट 0 to 10 एरर। ठीक है, बहुत सुंदर है, इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए, बहुत अच्छा है टिंकू। अब ये विवेक कुमार फ्रॉम चाकम गया,
विवेक आपका हर दिन वो ट्राई में है और आपको थोड़ा सा मेनू करना, मैं आपका एक खोल के बताता हूं कि आपका कैसा क्या करना चाहिए आपको। विवेक कुमार फॉर्म क्या करना, ये देखिए मैं आपका एक और खोल रहा हूं। ये देखिए थोड़ा सा शब्द जो आप टाइप करते हैं उसको थोड़ा सा आपको ध्यान देना। देखिए बहुत नॉमिनल गलतियां हो रही है, जिसे आप चाहिएगा तो बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए इसमें कोई तरह की दिक्कत नहीं है, नॉमिनल गलती है, थोड़ा सा एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए। एडिशनल कैरेक्टर मत इन कीजिए, एडिशनल कैरेक्टर करने से आपका मेन पैसेज का मैटर छूट जा रहा है, जो आपका और ज्यादा गलती शो करा रहा है, ठीक है। इसलिए कोशिश करना है और एक्यूरेसी को सुधारिए, जितना तेजी से मार सकते हैं उतना ही तेजी से एक्यूरेसी को भी सुधार सकते हैं। इसलिए इस चीज पे ध्यान देना विवेक, और प्रयास कीजिए कि आप 1 घंटा में कम से कम हर दिन आधा घंटा जरूर द की फास्ट का मेहनत कीजिए, आपका रिजल्ट जरूर होगा एकदम, मैं आपको गारंटी देता हूं। बहुत नॉमिनल फॉल्ट है आपका, जो कि कभी भी किसी भी समय सुधर जाएगा। इसलिए आपको 1 घंटे में कम से कम आधा घंटा द की फास्ट का मेहनत करना है, और ये गारंटी है कि रिजल्ट होगा। और आज के परफॉर्मेंस से ये क्लियर हो रहा है कि 1-2 लड़का का ही गड़बड़ हुआ, बाकी सारे लोग सही हैं, एकदम मोशन में चल रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मॉक टेस्ट मेरा लेने का बस यही मेन मकसद था कि एक्चुअल टेस्ट जो हमारा एसएससी लेगा, जो 1750 कैरेक्टर पे रहेगा, तो उसमें हमारा कैसा परफॉर्मेंस है, कैसा हम करेंगे, इसीलिए मैं ये मॉक टेस्ट ले रहा हूँ। फिर से कल से जब हमारा टेस्ट स्टार्ट होगा तो फिर 2000 स्टॉक का 2 टेस्ट होगा, 1750 कैरेक्टर का 2 टेस्ट होगा, ठीक है। तो किसी भी लोग को, किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत हो, या अगर उन्हें कुछ समझना है या ये करना है, तो वो यूट्यूब चैनल पर कमेंट बॉक्स में कमेंट दे कि सर मुझे ये प्रॉब्लम है या मेरा ये हेजिटेशन है। तो आप लोग, इस सभी लोग से मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यूट्यूब का जो वीडियो मैं एनालिसिस का बना रहा हूँ, इस पे आपका कमेंट आना चाहिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, और आज का मॉक टेस्ट का एनालिसिस अब समाप्त होता है। किसी को भी कोई समस्या हो निसंकोच मुझसे संपर्क करें। बहुत बहुत धन्यवाद।